अस्सलाम वालेकुम। ठीक हो? दुआ करता हूँ आप सारे अच्छे से रहे, सारे खुश रहो। सैमसंग का कोई भी फ़ोन हो, आपको कुछ भी नहीं करना भाई साहब। वन क्लिक से आप सैमसंग FRP कर लोगे, जिस पे इमरजेंसी काम नहीं भी करे, कुछ भी नहीं करना आपने। वाईफाई भी कनेक्ट नहीं करना है, ठीक है। ये तो मैं ऐसे ही आपको FRP चेक करवाने के लिए वाईफाई मैंने कनेक्ट किया था, तो अभी चेक करवाता हूँ। वीडियो को कंप्लीट देख लेना, उसके बाद कहीं पे भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। तो ज़्यादातर नए वाले पैच जो आ गए उनमें हम फंसते हैं ना, तो बढ़िया रहेगा आपके लिए। यहाँ पे अभी मैं दिखाता हूँ आपको, आप बोलोगे पता नहीं क्या कर रहे हैं। ये देख लीजिए FRP है ना। अब मैं आपको वाईफाई बंद करके भी दिखा दूँगा, ठीक है। वाईफाई बंद किया, अब मैं यहाँ पे जाऊँगा। अब यहाँ पे कंप्यूटर की तरफ आप ध्यान दे देना अच्छे से। यहाँ पे गूगल सर्च आपको करना है samfrp.com, samfrp.com, ये सर्च करना आपने, ठीक है। यहाँ से आप टूल डाउनलोड कर लोगे। कहाँ से? यहाँ से टूल जो भी वर्जन होगा, इस डाउनलोड पे आप क्लिक कर लोगे और डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है मेरे भाई। और अगर आपने आईडी बना के रखी है तो आपको खाली मुझे व्हाट्सअप करना है, अपनी जीमेल दे देनी है, तो मैं क्रेडिट डाल दूंगा, ठीक है। अगर नहीं बनाई है तो साइन अप करोगे, यहाँ पे नाम डालोगे, ठीक है। उसके बाद यूज़र नेम डालोगे, ठीक। उसके बाद मेल डालोगे, जीमेल, ठीक है। उसके बाद पासवर्ड अपनी मर्ज़ी से रख लो 8 डिजिट का, यहाँ पे भी पासवर्ड, और साइन अप हो गया, ठीक है। यहाँ पे फिर वही जीमेल यहाँ से कॉपी करके मेरे को देना, ठीक है। तो बस उसके बाद मैं 1 सेकंड में आपका जो क्रेडिट वो ऐड कर दूंगा, 1 मिनट लग जाता सारा कुछ, ठीक है। तो ये हो गया, जैसे मैंने अभी डाउनलोड कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पे सुन लेना अच्छे से। यहाँ पे एक और चीज़ बता दूंगा, जैसे आप, ये मैं भूल ही गया था, आपको बोलना ज़रूरी है। लॉगिन करता हूँ मैं यहाँ पे पासवर्ड लगाता हूँ मैं। अगर यहाँ पे क्लिक कर लोगे इसी में रहेगा, नहीं करना तो यहाँ पे क्लिक कर लो, ठीक है। अभी कितने क्रेडिट है इसमें? क्रेडिट यहाँ से आप चेक कर लोगे, और सर्वर ऑनलाइन, ये देख लो, यहाँ से क्रेडिट आपको पता चला करेगा, और टूल से भी पता चल जाएगा, वो भी दिखा दूंगा मैं आपको, ठीक है। और एक और कंडीशन है, वो भी सुन लेना आप अच्छे से, ऐसा ना हो आप फिर बोलोगे पता नहीं, ठीक है। वहाँ से तो आईडी बना दिया आपने, सही हो गया ना। अभी यहाँ पे आप अच्छे से देख लेना, यहाँ पे भी आप आईडी जब टूल डाउनलोड कर लोगे, यहाँ से भी आप आईडी बना सकते हो, ठीक है। ये देख लीजिए, यहाँ से भी इस पे क्लिक करके बना सकते हो। तो मैंने तो आपको दिखा दिया, ठीक है ना। तो अभी मैं सीधा ही यहाँ पे लॉगिन कर लूँगा। अब मेरे को याद ही नहीं है, कॉपी कर रहा हूँ। पासवर्ड याद था, मेल याद नहीं थी। अगर यहाँ पे क्लिक करके रखोगे किसी दूसरे पीसी में, तो ये सेव ही रहेगा जब तक आप ये फ़ोल्डर डिलीट नहीं करोगे। पासवर्ड सेव ही रहेगा जब तक ये अनजिप वाला फ़ोल्डर आप डिलीट नहीं करते। तो यहाँ पे क्लिक करके रखो, सेव ही रहेगा, ठीक है। तो अनक्लिक करके रखोगे, दूसरे पीसी में लॉगिन करके FRP करनी है तो कोई दिक्कत नहीं, पासवर्ड सेव नहीं रहेगा। अगर गलती से हो भी गया पासवर्ड सेव, जो अनजिप आपने कर लिया था वो डिलीट कर लेना, बस काम ख़त्म, ठीक है। ये मैंने आपको बता दिया। एक और चीज़ आपको बताना है, यहाँ पे भी इसने बता दिया, नीचे यहाँ पे देखो 1 क्रेडिट दिखा रहा है, यहाँ पे भी दिखाता है, ठीक है। यहाँ पे देख लो आप। अब एक और चीज़ यहाँ पे देख लेना, अभी इसने 1 क्रेडिट यहाँ पे बता दिया रात के टाइम, मतलब इंडिया में देख लो 8-9 बजे के बाद ये 1 क्रेडिट शो कर लेगा, तो रात को मत किया कर लो, ठीक है। रात के 8 बजे के बाद इंडिया में मत किया कर लो, क्योंकि जब भी यहाँ पे ये 1 क्रेडिट दिखा देगा 0.50 दिखाना चाहिए यहाँ पे दिन को, हमेशा। एक संडे को,
एक रात के टाइम 8-9 बजे के बाद ये 1 क्रेडिट यहाँ पे दिखाता है, और संडे को। ठीक है, तो बाकी क्रेडिट वाला खाता व्हाट्सअप नीचे है, और वहाँ से कहीं यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है। कभी कभी यहाँ पे आप सीधा ही FRP करती हो, ये देखते नहीं हो यहाँ पे सैमसंग मोबाइल USB मॉडेम आना चाहिए, ये देखते हो नहीं आप कुछ भी यहाँ पे पोर्ट सिलेक्ट होगा, आप सीधा ही FRP क्लिक करते हो, फिर मुझे बोलते हो ये नहीं हुआ। तो यहाँ पे देखा करो, अगर जो यहाँ पे सैमसंग के बिना पोर्ट शो कर लेगा वो यहाँ पे पोर्ट्स में जाना, वहाँ पे उसको अनइंस्टॉल कर लेना, या यहाँ पे सैमसंग क्लिक कर। कभी कभी आप बोलते हो हम सैमसंग पे क्लिक करते हैं, दोबारा वही पहला वाला पोर्ट आ जाता, उसको डिवाइस मैनेजर से हटाया करो। ठीक है, यहाँ पे और एक और चीज़, ये आप किसी भाई का अपने PC से सैमसंग वो खाली फ़ोन कनेक्ट कर लेगा, जैसे यहाँ पे डिवाइस मैनेजर में मेरा फ़ोन कनेक्ट हो गया, ठीक है, वो पोर्ट शेयर करके अपने PC में ले लेगा और इस टूल से हो जाएगा, 100% हो जाएगा। ठीक है, चाहे उसमें लॉगिन कर लो या उसका पोर्ट अपने PC में लेके 1 यहाँ से 1 क्रेडिट से नहीं होगा, 0.50 मतलब 1 क्रेडिट में 2 FRP निकलेंगे। पर अभी रात का टाइम है और संडे है, आज संडे को होता ही है 1 क्रेडिट, क्योंकि छुट्टी होती है। तो बिजनेस है इनका यार, क्या कर सकते हैं। और एक और चीज़, रात के टाइम भी ये बोलती है भाई 1 क्रेडिट। तो दिन को मज़े से काम कर लो यार, क्या ख्याल है। बस 2-4 सेकंड लगे, FRP का काम ख़त्म हो गया। देख लीजिए, आपके सामने की बात है। अभी मैं इसको आगे ले जाऊंगा, FRP का काम ख़त्म हो गया होगा। ये देख लीजिए, हो गया ना। तो उम्मीद करूंगा ये वाली वीडियो क्लिप आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, प्यारी सी कमेंट कर लेना, हो सके तो शेयर कर लेना अपने दोस्तों के साथ, व्हाट्सअप स्टेटस रख लेना है। तो जहाँ पे भी आपको ज़्यादा दिमाग ख़राब करता, अगर बाईपास कर लेते हो, चलो ये जो 50-60 रुपये है बच जाएंगे आपको। तो अगर नहीं दिमाग ख़राब हो जाता, ज़्यादा काम है या दिमाग ख़राब करता कोई FRP, तो उसको ऐसे 1 क्लिक से कर लो, काम ही ख़त्म। क्या ख्याल है। याद रख लेना, 1 क्रेडिट में 2 फ़ोन हो जाते हैं संडे के बिना, समझ गए आप। संडे के दिन आपको 1 क्रेडिट लगा करेगा, ठीक है, संडे को 1 क्रेडिट लगेगा, और हर मतलब बाकी जो 6 दिन बचे हैं तो दिन में आधा क्रेडिट ही लगेगा। रात के टाइम ये 1 क्रेडिट दिखाता, पता नहीं उसको फिक्स कर लेंगे। पर अब यहाँ पे ये एरो देख लो, कौन सा, ये एरो, इस पे क्लिक किया, लॉग आउट हो गया। देखा ना आपने, अच्छे से फिर से देख लेना। लॉगिन किया मैंने, ठीक है, ये देखो ये एरो है ना कोने में, ये जहाँ पे मेरा माउस है, ये इस पे क्लिक कर लो, लॉग आउट। ठीक है, चलो जी, ओके दोस्तों, लव यू, अल्लाह हाफिज़।